अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। नया दिन, नई शुरुआत, निकल पड़ा हूँ मंजिल के लिए। बस स्टेशन पर वेट कर रहा हूँ ट्रेन का। ये देखो ट्रेन आ रही है अभी, बोरीवली ट्रेन। सुबह के 7 बज चुके हैं और इसमें भी इतनी भीड़ है कि पूछो मत। जैसे कि चर्च गेट में होती है और अंधेरी में भी होती है। और मुझे ही पता है मैं कैसे स्ट्रगल कर के निकला हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अल्लाह का शुक्र, मैं अंदर घुसने मिल गया मुझे। अभी दिखाता हूँ, तब देख सकते हैं कितना स्ट्रगल करके घुसा हूँ मैं। और फिर देखो, अब देख सकते हैं कैसे मैं स्ट्रगल किया हूँ। घुसने ही नहीं दे रहे थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गया, घुस गया अंदर। अभी बस वेट करना है स्टेशन का, आएगा तो मैं उतर जाऊँगा इंशाअल्लाह। अभी दिखाता हूँ, अभी थोड़ी देर वेट करो, सब्र करो। ये देखो मैं हूँ और देखो उतर गया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट ब्लॉग पर। तब तक के लिए मस्सलाम, लव यू ऑल, बाय।